अच्छा, मेरे को शौक था अपनी वॉइस में वीडियो बनाने का, क्योंकि लोग ना मुझे पहले ही बोलते थे यार तुम बोलते अच्छा हो, लेकिन इतना क्रेज नहीं था बोलने का। लोग कहते थे यार, मैं ये चाहता था कि मेरे साउंड पे लोग वीडियो बनाएं। उसके बाद क्या हुआ, जिसने मुझे डाउनलोड करना सिखाया, रिश्तेदार भाई वगैरह, अरे यार वीडियो में लाइक तो आते नहीं है, 6 और जो वीडियो डालो 5 और 6 लाइक के बाद चलती नहीं है। मैं साला चला के तो रहूँगा कि एक दिन। लगभग ऐसे कर करके मुझे 5 महीने हो गए। 5 महीने में मेरे ख्याल से 12 या 13 हज़ार वीडियो इतनी डाल दी थी, जो लोगों ने 500 वीडियो पर मिलियनों में फॉलोवर बना रखे थे। मैं लगा यार क्या होगा क्या होगा, बेइज्जती भी हो रही है।